हेलो गाइस वेलकम टू माय चैनल फॉर चिल्ड्रन टुडे वी आर गोइंग टू लर्न सम वोकैबुलरी डेली यूज वर्ड्स स्टार्टिंग फ्रॉम अल्फाबेट ए पार्ट सेवन सो आवर फर्स्ट वर्ड इज आस्क इंग्लिश मीनिंग ऑफ आस्क इज टू क्वेश्चन अबाउट समथिंग आस्क का हिंदी मीनिंग है पूछना फॉर एग्जाम्पल जेरीमी आस्क फॉर डायरेक्शंस टू द वीडियो स्टोर इसे हिंदी में बोलेंगे जेरीमी ने विडियो स्टोर के लिए दिशा निर्देश पूछा सिनोनम ऑफ आस्कार इंक्वायर क्वेश्चन सो आवर नेक्स्ट वर्ड इज असिट इंग्लिश मीनिंग ऑफ असिस्टेंस टू डू समथिंग यूजफुल और हेल्पफुल असिस्ट का हिंदी मीनिंग है सहायता देना फॉर एग्जाम्पल शी हैड द सडन और टू असिस्ट हिम इसे हिंदी में बोलेंगे उसे उसकी सहायता करने का अचानक इच्छा हुई सिन ऑफ असिस्ट आर aid help so our next word is atom english meaning of atom is the smallest particle of a chemical element atom ka hindi meaning hai purmanu for example all matter is made up of एटम्स इसे हिंदी में भूलेंगे सभी पदार्थ परमाणु से बने हैं शिनोनम ऑफ एटम इज बिट ग्रीन पार्टिकल अवर नेक्स्ट वर्ड इज अवॉइड इंग्लिश मीनिंग ऑफ सॉरी अटैक इंग्लिश मीनिंग ऑफ अटैक इज टू फाइट अगेंस्ट समवन और समथिंग अटैक का हिंदी मीनिंग है हमला फॉर एग्जाम्पल द सोल्जर्स विल अटैक द एनिमी एट डॉन इसे हिंदी में बोलेंगे सैनिकों भोर में दुश्मन पर हमला करेंगे ऑफ अटैक आर एसट चार Our next word is avoid. English meaning of avoid is to keep away from. Avoid का हिंदी मीनिंग है बचना फॉर एग्जाम्पल यू कैन नॉट अवॉइड मी फॉर एवर इसे हिंदी में बोलेंगे तुम मुझसे हमेशा के लिए नहीं बच सकते सिनानम ऑफ अवॉइड आर इवेड साइड स्टेप Our next word is awful. English meaning of awful is causing fear. Awful ka Hindi meaning hai bhayanak. For example, you must feel awful about it. इसे हिंदी में बोलेंगे आपको इसके बारे में भयानक महसूस करना चाहिए सिनोनिम of awful are horrible, scary, terrible. अवर टुडेज लास्ट वर्डज ऑकवर्ड इंग्लिश मीनिंग ऑफ ऑकवर्डज लेकिन ग्रेस ऑकवर्ड का हिंदी मीनिंग है अटपटा या अजीब फॉर एग्जाम्पल जराफ लुक्स ऑकवर्ड बट इट कैन रन फास्ट इसे हिंदी में बोलेंगे जराफ दिखने में अजीब लगता है लेकिन वह बहुत तेज़ दौड़ सकता है Synonym of awkward are clumsy, or coordinated. For more videos like this, please like, share, and subscribe. Thank you. Bye bye.